भारत में, इंडिया में आज की तारीख में जो डाटा है, हार्ट डिजीज, हार्ट अटैक के बाद COPD, काढ़दमा, इसकी वजह से जो डेथ्स का प्रमाण है वो 2 नंबर पे है। तो उसका क्या रीज़न है? इसमें इंडोर और आउटडोर पोल्यूशन ये सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। और जो बच्चों में कोई भी एलर्जी होने दो, जैसे वो बढ़े जाते हैं, उनके छोटी सांस की नलियों में, स्मॉल एयरवेज में इन्फ्लेमेशन चालू ही रहता है। तो अंदर से उनकी प्रॉपर एलर्जी अगर मैनेज करेंगे तो उसमें से काफ़ी जो बच्चे आगे चल के साइनोसाइटिस, नाक की हड्डी की प्रॉब्लम्स, कराटे स्नोरिंग, गले के इन्फेक्शंस, रेस्पिरेटरी इन्फेक्शंस, दमा, और उसमें से इन पेशेंट्स में ये जो इंडोर और आउटडोर पोल्यूशन है वो एड ऑन इफेक्ट करके COPD या काढ़दमा कर सकता है। तो जिसका प्रमाण हम कम कर सकते हैं